हेलो। नहीं नहीं जी नहीं, आप लोग मुझे डिस्टर्ब नहीं कर रहे। दरअसल मुझे तो इस काम से ज्यादा ये बातें करना पसंद है। ये कमरा, ये है मेरी स्टडी। यहाँ मैं लिखता हूँ कहानियां, खुद ही बनाई है। कहानियां नहीं, स्टडी। मैंने अपने हाथों से लकड़ी को काटा, जोड़ा, थोड़ी गड़बड़ बनी है, लेकिन भाई मेरा काम चल जाता है। मैं अपना लिखने का काम यहाँ इस कुर्सी पर करता हूँ, कोने में बैठकर, वहां उस डेस्क पर नहीं। क्यों भाई? उस डेस्क पर लगातार उस छत से पानी लीक होता रहता है। हाँ भाई साहब, सही कहा भाई। ऐसी बात है, डेस्क को उठाकर यहां से यहां ले आओ। और उस डेस्क के नीचे एक गड्ढा है, उसे भी तो छुपाना है। खैर, आज मैं बहुत खुश हूं, क्योंकि आज आप सब लोगों के यहां आने से पहले मैं कुछ सोच रहा था। मैं सोच रहा था कि क्या हो अगर मैं कहानियां लिखना, ये स्टडी छोड़ दूं, तो मैं क्या करूंगा। इस थिएटर में आप सब लोगों के सामने ये ऐलान करना चाहता हूं कि मैं इस दुनिया में सबसे ज्यादा, एक सेकंड भूला नहीं हूं, तो ये कहानीकार अपनी कहानियां कैसे बोल सकता है? पर अभी तो एक गर्मा गर्म कहानी का आइडिया आया है। तो कहानी शुरू होती है नटशाला थिएटर स्कूल के चेखव की दुनिया के पहले प्रोडक्शन से। कहानी शुरू होती है आप जैसे थिएटर आने जाने वाले लोगों से, जिनका मेन काम है एक दूसरे के कपड़ों और हेयर स्टाइल पर कमेंट करना। भाई नाटक किसका है, किसने लिखा है, किसी को कोई परवाह नहीं, सिवाय भूपेंद्र जोगी के। पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट में क्लर्क की नौकरी करने वाले हमारे जोगी साहब को सिर्फ एक शौक था, थिएटर का। आज जोगी बहुत खुश था। उसने नाटक की सबसे बढ़िया टिकटें खरीदी थी, अपने आसपास बैठे अमीरों को देख रहा था और वो खुश था। और सबसे कमाल की बात यह है कि आज उसके डिपार्टमेंट का चेयरमैन भी ये नाटक देखने आया। नमस्ते सर। हाँ नमस्ते। सर, लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं। मैं भूपेंद्र जोगी सर। सर, मैं आप ही की तरह पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट में काम करता हूँ। मेरा मतलब है आपकी सेवा करता हूँ, जहाँ के आप खुद मालिक है। मंजू, ही इज द चेयरमैन। सर, मैं पेड़ पौधों वाले डिपार्टमेंट में असिस्टेंट क्लर्क हूँ। आप अपना अच्छा काम इसी तरह करते रहिए। पेड़ पौधे साल बहुत अच्छे हो गए। सर, ये मेरी पत्नी श्रीमती मंजू जोगी आपसे मिलना चाहती है। नमस्ते सर। नमस्ते। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ सर, आप कैसे हैं? मैं भी अच्छा हूँ, आपसे मिलकर अच्छा लगा। ये तो मेरा सौभाग्य है सर। मैडम, ये मेरी पत्नी श्रीमती मंजू जोगी। नमस्ते मैडम। हाँ नमस्ते। और मैं इनका पति भूपेंद्र जोगी। भाई नाटक शुरू हुआ, सब लोग नाटक का आनंद लेने लगे। सर, उम्मीद है आपको नाटक अच्छा लग रहा होगा। हाँ, अगर तुम देखने दो तो। भाई हमारा जोगी बहुत खुश था। अब उसके डिपार्टमेंट का चेयरमैन उसे जानता था, पहचानता था, लेकिन तभी बिना किसी संकेत के आसमान से कड़कती बिजली की तरह जोगी ने अपना सर पीछे किया और सॉरी सर, रियली सॉरी। इट्स ओके, बैठ जाओ। नहीं सर, मैं आपसे माफी मांगना चाहता हूँ। अरे कह दिया ना, ठीक है, परेशान मत हो। कैसे परेशान ना हो सर, और कैसे ठीक है? मैंने आपके मुंह पर छींका, कम से कम अपने हाथ से आपकी गर्दन तो साफ करो। अरे तुम लोग। सर, मैंने जानबूझ के नहीं किया, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए। बात का पतंगड़ मत बनाओ, बैठ जाओ। सर, सर
जब तक मैं अपनी स्नाक को संभालता तब तक यह हादसा हो चुका था। अरे तुमसे कह दिया ना, ठीक है बैठ जाओ। बट सर, अरे इट्स ओके, लिसन टू मी, चुप बट हो सर जाओ, सॉरी, नीचे मेरी बैठ। जान बैठ नहीं। लाख कोशिशों के बाद भी जोगी इस हादसे को बुला नहीं पा रहा था। एक छोटी सी छींक ने उसके दिमाग में बवंडर मचा दिया। उसने इस पूरे हादसे को अपने दिमाग में धीमी गति से दोहराया। एक्सक्यूज मी सर। ये तो वही आदमी है ना जिसने तुम्हारे मुंह पे छींका था। मैं अब नहीं छींकूंगा। और सर मैं तो परेशान हूँ कि आप इतनी सर्दी में गीला सर लेके बाहर कैसे जाएंगे। उस बात को भूल जाओ। तुम ये बताओ तुम्हें नाटक कैसा लगा? नाटक तो बहुत बढ़िया था सर। और तुम्हारा फेवरेट सीन कौन सा था? सर वही सीन जब मैंने आपके मुंह पर छींका। उस बात को भूल जाओ। वैसे भी मुझे लगता है बारिश होने वाली है, मैं अपना सर और गीला नहीं करवा सकता। तुम्हें ऐसे लोगों को अपने मुंह पे छींकने नहीं देना चाहिए। मंजू मंजू मंजू, मैं बर्बाद हो गया मंजू। और वो मुझे पेड़ पौधे वाले डिपार्टमेंट से निकाल कर छाड़ियों वाले डिपार्टमेंट में लगा देगा। जो वो तुम ज्यादा सोच रहे हो। वो तो एक मामूली सी छींक थी। चेयरमैन साहब तो अब तक उसे भूल भी गए होंगे। तुम्हें ऐसा लगता है? नहीं। वही दोनों उदास होकर घर की ओर चले। मंजू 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 मंजू, अगर मैं चेयरमैन साहब को कोई तोहफा दे दूं, जैसे पश्मीना शॉल, हैंड सैनिटाइजर या टॉवल दे दूं। जोगी को अपना करियर खत्म लग रहा था। मंजू आखिर में वहां गया ही क्यों? और गया भी तो अपने जैसे लोगों के साथ क्यों नहीं बैठा? वो तो पसंद करते नहीं एक दूसरे को पर छींकना। जो वो अब तुम ज्यादा सोच रहे हो। चलो सो जाते हैं। अरे नहीं मंजू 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 मंजू, अगर मैं चेयरमैन साहब के पास जाकर उन्हें इस हादसे के बारे में सब कुछ ठीक ठीक समझा दूं तो हो सकता है उन्हें मुझे माफ करने के अलावा कोई चारा ही ना मुझे है। मुझे नहीं लगता कि तुम्हें अब इस बात का हमसे जिक्र भी करना चाहिए। नहीं मंजू नहीं, अगर मुझे एक जिम्मेदार इंसान बनना है तो मुझे उसकी तरह बर्ताव भी करना होगा। तो भाई इसकी अगली सुबह चेयरमैन साहब से मिलने के लिए जोगी अपने घर से निकला। अरे भूपी, अरे कहाँ रहे हैं आजकल, दिखाई ना दे। घर ही हूँ तो घर ही आ जा। चल फिर चल भूपी, मैगजीन पढ़ लूंगा। अरे ना है। पढ़ेंगे। पढ़। भूपी, कॉफी पी लूंगा। अरे ना है। चाय पी लेंगे। दूध ना है घर में। भाभी जी ना है। अरे मैं तो नहीं कह रहा, भाभी जी दिखाई ना दे रही। और मायके गई हुई है। मायके गई है। चाय ना मिले। ना मिले। अच्छा तो भूपी, मुझे जरा जरा काम आ गया तो मैं चलता हूं। अच्छा चल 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 चल। अरे जोगू अब गए नहीं। नमस्ते भाई साहब। भाभी जी घर पर हैं। अरे मंजू तुम मायके से कब आई? मायके? मैं कब गई मायके? अरे जब आ गई हो तो चाय पिला दो। पर मैं मायके कब गई? अरे जब आ गई हो तो चाय पिला दो। पर मैं मायके कब गई? अरे जब आ गई हो तो चाय पिला दे। पर मैं गई कब? अरे जब आ गई हो तो चाय पिला दे। जानवर। अरे जानवर। अरे जाती क्यों ना है? अरे वो मैं क्या कह रहा, और मोहल्ले वाले शर्मा जी है ना, हाँ। शर्मा जी, अरे हाँ। अरे बात तो सुन ले। हाँ। और शर्मा जी ने ना नया स्कूटर ले लियो है। हाँ। सिर्फ से चलिए, सिर्फ से। जाको बाइक क्या है? अच्छा, तभी उसकी जांघन पे लिखा पैसे। भाई साहब चाय। भाभी जी, कुकीज खा लूंगा। ना है। मट्ठी खा लेंगे। तो खा ले। भाई साहब चीनी लेंगे? जी भाभी जी।
थोड़ी और थोड़ी और थोड़ी और थोड़ी और डालिए भाभी जी, थोड़ी और डालिए। अरे भाभी पूरी जी। उड़ान दी इसमें। चांदर, चांदर, अरे जागती क्यों ना है? जा, अरे चली जा। भूपी, वो मोहल्ले वाले का कहे क्या कहें? भाभी जी खाना बड़ा जबरदस्त बना रहे। तो मैं क्या कह रहा, मौका भी है, हाँ? दस्तूर भी हाँ? है, और भूख तो मुझे है। लेकिन घर में सब्जी ना है, पैसे हैं तेरे पास? अच्छा चल मार्केट चल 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 चल। भूपी, अब मैं क्या कह रहा, हाँ। अब मुझे मेरा तो डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट अच्छा। था, मैं तो लेट हो रहा हूँ। अच्छा, अरे अच्छा। मुझे क्या कहते हाँ। क्या है, बवासीर है मुझे भूपी, मुझे बवासीर है, मुझे जाना होगा। आ रहा हूँ मैं। भाई जोगी चेयरमैन साहब के ऑफिस पहुंचा। चेयरमैन साहब को उस दिन बहुत काम था। इंतजार करते करते सवेरे से शाम हो गई। नेक्स्ट। सर मैं नेक्स्ट नहीं, मैं लास्ट हूँ। अरे वाह, तो बताओ क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी? सर मेरी कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। तो फिर मेरा टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो? अरे मैं तो आपसे माफी मांगने आया था, वो कल मैंने आपके मुंह पर छींक का। हाँ, मतलब मेरा मतलब ये है सर कि उस छींक के पीछे कोई राजनीतिक या सामाजिक कारण नहीं था। वो जो भी था सर एक हादसा था, और मैं तो अपनी इस नाक से सख्त नफरत करता हूँ। आप चाहे तो मेरी इस नाक को देश निकाला दे दीजिए सर। लीजिए लीजिए लीजिए। अरे रुक। मैंने जानबूझकर कोई गलती कर। अरे देखो, मैं तुम पर या तुम्हारी नाक पर गुस्सा नहीं हूँ। मेरे पास तुम दोनों के बारे में सोचने का समय ही नहीं है। तुम अपने घर जाओ, गर्म पानी से नहाओ या ठंडे पानी से नहाओ, मुझे फर्क नहीं पड़ता। पर मुझे इन बेवकूफी भरी बातों से परेशान करना बंद करो। सर आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहे सर। हमारा जोगी बहुत राहत महसूस कर रहा था। सर आपकी जिंदगी में खुशियां बढ़ जाए सर। मानो उसके कंधे से कोई बोझ उतर गया हो। सर आप जिस सीट में बैठते हैं उस सीट की मैं पूजा करता हूँ। आप जिस रास्ते में चलते हैं उस रास्ते की धूल को अपने सर से लगाता हूँ सर। भाई जिंदगी उसे स्वर्ग लग रही थी। वो सीटी बजाता गाने गुनगुनाता घर की ओर चला। मैं बहुत खुश हूँ। खुश हूँ मैं। लेकिन फिर भी जब वो घर पहुंचा तो ये सोचने लगा, क्या मैं एक भद्दे मजाक का बातें बना दिया गया हूँ? आगे चेयरमैन ने मेरी बातों को बेवकूफियों भरा क्यों कहा? क्या चेयरमैन साहब ने उसे बेवकूफ बनाया? जब उसे मुझे कोई सजा देनी ही नहीं थी तो उसने इस कदर मुझे तड़पाया क्यों? जब उसे छींक की परवाह ही नहीं थी तो उसने जोगी की रातों की नींद क्यों हराम की? जोगी बहुत गुस्से में था। मुझे गुस्सा आ रहा है। वो रात भर इधर से उधर टहलता रहा और सवेरा होते ही उसने अपनी पत्नी को आवाज लगाई, मंजू, मंजू, अरे भाई मंजू कहाँ हो? क्या हो गया जोगू? अरे मेरी बेइज्जती हुई है। तुम्हारी बेइज्जती? तुम्हारी बेइज्जती? तुम जैसे पहले दयालु और भोले इंसान की भला कौन बेइज्जती कर सकता है? अरे अपना वो चेयरमैन और कौन? अपना चेयरमैन? क्या किया उसने? अरे बेइज्जती की। कैसे? बेइज्जत करके भाई। अरे कहा क्या उसने? मंजू, मंजू, उसने मुझे इस कदर मजबूर किया कि मैं उसके ऑफिस जाऊं और उससे माफी मांगू। तुम इस कदर मजबूर हो गए? हाँ मंजू। लेकिन मंजू अब मैं सब समझ चुका हूँ। अब मैं उसके पास दोबारा जाऊंगा और उसे बताऊंगा कि मैं उसके बारे में क्या सोचता हूँ। नहीं मंजू नहीं, अब हम छोटे पक्के लोगों को आवाज उठानी पड़ेगी। अब हमारे अधिकार और हमें इस संविधान में हमें यह अधिकार मिलना चाहिए और हर उम्र के लोगों को यह अधिकार मिलना चाहिए कि अपने बॉस के ऊपर
अपने बॉस के ऊपर, अपने बॉस के ऊपर अरे हाँ तो भाई कभी भी और किसी भी वक्त चीख सके। और मंजू, इसके लिए मुझे तुम्हारी सपोर्ट की जरूरत है, सपोर्ट की जरूरत है, सपोर्ट की जरूरत है। अरे हाँ तो भाई मंजू, अब मैं उसके पास जाऊंगा और उसे बताऊंगा कि इज्जत और गुस्सा कैसे किया जाता है। और इसकी अगली सुबह चेयरमैन साहब को बेइज्जत करने जोगी उनके ऑफिस पहुंचा। क्या है? क्या है? आप पूछते हैं क्या है? लगता है सर आपने मुझे ठीक से पहचाना नहीं। देखिए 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 देखिए, गौर से देखिए, मैं वही हूँ। तुम परेशान हो? मैं परेशान नहीं हूँ सर, मैं भूपेंद्र हूँ, भूपेंद्र, भूपेंद्र जोगी। और मैं बिना गर्म या ठंडे पानी से नहाए हुए आया हूँ। किसने सामने को अंदर आने दिया? क्या है? क्या है? आप पूछते हैं क्या है? इस चेयरमैन की कुर्सी में बैठकर आप पूछते हैं क्या है? मुझ जैसे गरीब कर्मचारी का मजाक बनाकर आप पूछते हैं क्या है? सर, मैं आपको एक बात बताता हूं। मैं जानता हूं कि इस दुनिया में बराबरी नहीं है। हम लोग जो आपसे ऑर्डर लेते हैं, आप हम लोगों को ऑर्डर देते हैं, हम आपसे सलामी लेते हैं, आप हम लोगों को सलामी देते हैं, और फिर भी आप पूछते हैं कि क्या बात है? सर, जिंदगी में कुछ कुछ घटनाएं हो जाती है जो हमें अंदर तक बेइज्जत कर जाती है। हमारा भी दिल ऐसा है, हमें भी बुरा लगता है और हम भी सहते हैं। आपने जो किया वो गलत किया, और आपकी की गई एक एक चीज से मैं बेइज्जत हुआ हूं। वहां खड़े होकर बकवास मत करो। क्या चाहिए तुम्हें? क्या चाहिए है? अब मैं आपको बताता हूं कि मुझे क्या चाहिए। क्या चाहिए? सर, मैं तो बस ये चाहता हूं कि, और माफी मांगने आया हूं कि कुछ छींक के पीछे कोई राजनीतिक या सामाजिक कारण नहीं था सर। तुम्हें तो अभी नौकरी से निकलवाता हूं मैं। क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम भूपेंद्र जोगी था। अच्छी बदबू फैलाने वाली गंदी नाली के कीड़े, गोबर में सड़ी हुई चप्पल, उल्लू के बच्चे, सुअर कहेंगे। तुम कुछ भी नहीं हो, समझे? कुछ भी नहीं। तेरी तो नौकरी गई। कुछ भी नहीं। जोगी उठा, घर की ओर चला, कोट उतारा, कुर्सी पर बैठा और मर गया। आपको देख के लगता है कि मेरा यह अंत आपके लिए थोड़ा इनसेंसिटिव हो गया। कोई नहीं, मेरी अपनी कहानी है, आपके लिए मैं अंत बदल सकता हूं। जोगी, खड़े हो, कोट पहनो। वापस आओ, लेट जाओ। तो जोगी उठा, जोगी उठा, घर की ओर चला, कोट उतारा, कुर्सी पर बैठा, और तभी उसकी पत्नी अंदर से चिल्लाते हुए आई, क्या मैं नहीं मानता? 100 करोड़ की मेहनत, 100 करोड़ रुपए। जोगी ने उन 100 करोड़ रुपए से एक नई कंपनी खोली, अपने चेयरमैन को अपने यहाँ काम पर रखा, और अपने हर दिन की शुरुआत वो अपने चेयरमैन के मुंह पर छींक कर करता है। Oh!